जहाँ पूरी दुनिया में कई सारे चलिए लोगों देखते को हैं। कटहल खाने को नहीं मिलता है। वहीं बांग्लादेश के किसान पके हुए बेहतरीन कटहल को कुछ इस तरह से काट कर उसके बीज अलग कर रहे हैं और खाने वाला हिस्सा फेंक रहे खरीद के हैं। आए लेकिन हैं। आखिर ये ऐसा कर क्यों रहे हैं? असल में ये बांग्लादेश के मछली पालन करने वाले किसान हैं और ये इस पके हुए कटहल को मछली को खाने के लिए दे रहे हैं, जिससे इनका चारे का खर्चा बचता है। और कटहल मछलियों को बहुत ही ज्यादा पसंद भी आता है, जिससे इनका आकार कई गुना जल्दी बड़ा होता है और इससे किसानों को अच्छा तगड़ा आइडिया है। मुनाफा होता है।